بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد وقال الله سبحانه وتعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم صدق الله العظيم. قابل احترام بھائیو دوستو بزرگو, یہ جو قربانی ہے یہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ھذا سنۃ ابیکم ابراہیم, تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی یہ سنت ہے اور اس کو اچھی طریقے سے کرو. طیب بھی حاطب کا جملہ آتا ہے, مطلب اچھے طریقے سے کرنے کا مطلب کیا, کھلے دل سے کرو, خوش ہو کر کرو, تکبر اور غرور کے ساتھ نہیں, لیکن آدمی کے دل میں خوشی ہو کہ میں اللہ کے لیے قربانی کر رہا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی دو قربانیاں کی ہیں جو زندگی میں کبھی بھی نہیں چھوڑی. ایک قربانی پوری امت کی طرف سے کی اور ایک قربانی اپنی طرف سے کی. یہ ہر سال کا آپ کا معمول تھا, جتنے مومنین مومنات ہیں ان کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کرتے تھے. حج جب آیا یعنی آخری حج کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو آپ نے 100 اونٹ ذبح کی, 100 بکرے نہیں, 100 اونٹ, بہت بڑی بھاری رقم تھی یہ 100 اونٹ. جو یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ قربانی کرنے کیا ضروری ہے, فقیروں کا مال دے دو, یہ بہت بڑی غلطی ہے. حضور کے زمانے سے حضور کے زمانے میں تو غربت بہت تھی. بعض لوگوں کہ آپ نے سنا ہوگا کہ اتنا پیسہ ہے قربانی میں لگاتے ہو, اتنا کسی بیوہ کو دے دو, کسی اس کو دے دو, یہ بہت بڑی ان کے دھوکہ ہے. انہیں پتہ نہیں ہے قرآن سنت کے خلاف بات کر رہے ہیں. جبکہ حجۃ الوداع میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور غربت بھی ہے, کہ مال تو آیا نہیں تھا, مال تو آنا شروع ہوا حضرت عمر کے زمانے میں, لیکن حضور نے 100 اونٹ ذبح کی, 63 اونٹ حضور نے اپنے ہاتھ سے ذبح کی. یہ حدیث میں آتا ہے اپنے ہاتھ سے 5-5 اونٹ لائے جاتے تھے, 100 اونٹ کھڑے کیے اور کھڑے کر کے صحابہ جو ہے 5-5 اونٹ لاتے تھے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنے ہاتھ سے یوں کر کے انہیں ذبح کرتے تھے. تو 63 تو حضور نے اپنے ہاتھ سے ذبح کیے اور 63, اچھا ہر اونٹ جو ہے, جیسے جانور کی عادت یہ ہے کہ کسی کو ذبح ہوتے ہوئے دیکھے تو دکھتا ہے, کی فطرت کہ بدکتا ہے, وہ بھڑکتا ہے, ارے کیا ہو رہا ہے کیا ہو رہا ہے, یہ جان تو اللہ نے سنی رکھی ہے نا. لیکن وہ اونٹ جو ہے ہر اونٹ آگے آتا تھا, پہلے مجھے پہلے مجھے پہلے میں پہلے میں پہلے میں 63 اونٹ, 63 اونٹ کیوں کیے, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 63 سال کی, تو اپنی عمر کے اعتبار سے ہر سال کے اعتبار سے کیا باقی جو بچے 37 بچے نا, 63 بچے, یہ 37 حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے علی کو سونپے, بس تم اس کو قربانی کرو. انہوں نے کیا, باقی صحابہ ہاتھ بٹاتے تھے, لیکن حضرت علی کو کہا حضور نے کہ تم کرو, اور سارا گوشت جمع کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پورے قافلے کو کھلا. اور بعض کتابوں میں یہ ہے کہ ہر اونٹ میں سے ایک موٹی مجھے دے دو, میں 100 اونٹ ہے تو 100 موٹیاں چھوٹی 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 چھوٹی, یا اس کا شوربہ مجھے ملا دو, ماؤں کو بھی دیا, قافلے آئے تھے ان کو بھی دیا, سب کو دیا. اور فرمایا ھذا سنۃ ابیکم ابراہیم, یہ تمہارے باپ ابراہیم جو ہے یہ ان کی سنت ہے, یہ قیامت تک جاری رہی. پھر جب اچھا جب کھانا سب تیار ہو گیا, کھانا
तो हुजूर ने फरमाया भी अली आ जाओ, अली तुम भी थक गए हो, मैं भी थका हूँ। फिर हुजूर ने भी तो ग्रसन किए थे, फिर तू भी थका मैं भी थका, अपन दोनों साथ खाते। तो साथ बैठे हजरत अली और हजरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चूंकि हजरत फातिमा और अली का किस्सा भी हुआ था, थोड़ा मामला हुआ था, तो बाद ने लिखा है कि फातिमा को, अगर फातिमा को बुला लो खा लेंगे साथ में। फिर आपने जो कपड़े वगैरह बदले ये करके तवाफ ज़ियारत के लिए गए, और तवाफ ज़ियारत आपने ऊँटनी पर किया, हालांकि पैदल कर सकते थे, ऊँटनी पर इसलिए किया कि भीड़ बहुत थी, हर आदमी चाहता था कि हुजूर को देखे, काफले आए थे सब जगह से, हर आदमी चाहता था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखे, हुजूर को देखे, तो हुजूर को देखने की एक ही शक्ल थी कि भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठने पर तवाफ करें, तो हर आदमी जो है तो लोग तवाफ भी करते थे और हुजूर को भी देखते थे, और जो बदू थे बदू भी थे, नए नए लोग आए थे मुसलमान हुए थे, ये हुजूर के साथ साथ उठने के साथ साथ ही तवाफ कर रहे थे। और 4000 साल से 4000 पहले की कुर्बानी थी जो आज तक चल रही है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि भी जाओ तुम ऐसी जगह पर जाओ, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद थी, हजरत हाजरा ये शहजादी थी मिस्र की, और बाद में लिखा है कि वहाँ बादशाह की बांदी थी, लेकिन सही कौल ये है कि वो शहजादी थी हजरत हाजरा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ निकाह हुआ, 22 साल की उम्र में निकाह हुआ इब्राहिम अलैहिस्सलाम का, इनको औलाद हुई नहीं, 85 साल में जाकर औलाद हुई। एक हजरत सारा से निकाह हुआ, वो किस्सा अलग है सारा, मैं तो हजरा को सुना रहा क्योंकि ये हजरत हजरा के मुताल्लिक है जो किस्सा सुना रहा हूँ। इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हो गए बुढ़ापे में, बुढ़ापे की औलाद आदमी को बहुत महबूब होती है, बुढ़ापे की औलाद जो है आदमी बहुत महबूब होती है। हुक्म हुआ कि जाओ, बस इतना जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आकर इसे क्या कहा, यहां से सफर करो फलस्तीन से, फलस्तीन में रहते थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कहां जाओ, ये कहा आप आपकी बीवी हाजरा और इस्माइल तीनों जाओ, मैं कहां जाऊं। तो वही आई कि जिब्रील तुम्हें रास्ता बताएंगे, चुनाव जैसे जिब्रील सलाम ने रास्ता बताया। इसमें खास चीज है, उलमा और अक्सर उलमा ने लिखा है कि इब्राहिम अलैहि सलाम ने हिंदुस्तान का रुख किया, ये हिंदुस्तान की खसूसियत है कि अक्सर उलमा ने लिखा है जब फलस्तीन से जब चले तो रुख किया हिंदुस्तान को, उस वक्त हिंदुस्तान पाकिस्तान बांग्लादेश अफगानिस्तान सारा एक ही सारा का सारा, इस तरफ रुख किया, इस तरफ चले थे जिब्रील अलैहिस्सलाम ने, फिर रुख मोड़ा, फिर नहीं जाए लखोजक मैदान, और हुक्म ये आया कि बात नहीं करनी बीवी से, बेटे से बात नहीं करनी, कुछ भी नहीं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो बहुत छोटे थे, जवान तो बीवी जो है शहजादी, शहजादी के एक अपना लिहाज होता है, बस छोड़ो और जाओ, न बंदा न परिंदा, ये लखोजक मैदान के क्या मतलब, न बंदा न परिंदा, परिंदा कहाँ होता है जब पानी होता है, कुछ नहीं, और अल्लाह ने कह दिया कि बात मत करना, बस छोड़ो और जाओ। तो कुदई है ना, कुदई आजकल हमारे क्या जमजम का स्टॉक करते हैं, जमजम फरोख करते हैं कुदई, वहां तक इब्राहिम अलैहिस्सलाम बगैर बात किए हुए चले, और पीछे पीछे हजरत हाजरा भी इस्माइल अलैहिस्सलाम को यूं लिए हुए चली कुदई तक। ये पॉइंट याद रखना, ये पॉइंट को बताएगा नहीं आपको, कुदई तक गई है हजरत हाजरा। तो हाजरा के दिल में ये बात आई
कि इसलिए तो कुदे से फिर आगे रास्ता शुरू होता है इनका, सीधा जो कुदे से आगे चल लेफ्ट लेंगे जैसे तो मदीना का रास्ता शुरू होता है, मदीना जैसे तो फलस्तीन पैदल रास्ता। तल हाजरे के दिल में बात आई कि मेरा शोहर है, बात नहीं कर रहा, बच्चे को प्यार भी नहीं कर रहा, जवाब भी नहीं, मना है आसमान से बात मत करना, हम जैसा कहें वैसा तुम करके दिखला दो, फिर तुम जैसा कहोगे वैसा हम करके दिखला देंगे। ये किदा हो रही है। तो हाजरा अलैहि सलाम के दिल में बात आई कि मेरा शौहर है, इतनी जिंदगी गुजरी, इतने लैल नहार गुजारे हमने, अल्लाह ने बुढ़ापे में बच्चा दिया, और ये बात ही नहीं कर रहे, क्या मामला है। तो दिल में बात आई कि अल्लाह का नबी है ये, इसलिए अल्लाह का हुक्म पहुंचाया है। तो हजरत हाजरा ने जोर से कहा, अल्लाह हमारे, ये जुमला कुदई ने कहा है या काबा के करीब नहीं कहा, यहाँ से खुद यहाँ से खुदे 3 किलोमीटर होगा, 4 किलोमीटर वहां से पैदल भी, अल्लाह अमर तेबराम जुबान नहीं है, सिर्फ सर जाए। तो जुमने कहा इद अल्लाह ये दया, अगर अल्लाह ने हुक्म दिया है अल्लाह ने जाय नहीं करेगा। इब्राहिम चले गए और हाजरा जो है वहां जहां बिठाया था पहला कर अपने बेटे बच्चे को लेकर बैठ गई। 3 दिन तक तो तोशा चला इनका, मस्जिद में पानी था, कुछ खजूरें थी, कुछ रोटियां थी, जो वहां जैतून से जैतून फलस्तीन में जैतून बहुत होते हैं, ये 3 दिन तक तो जो है सारा तोशा चला। लेकिन तोशा चलने के बाद कब तक चलेगा, पानी भी खत्म, जैतून भी खत्म, सब खत्म और कोई नहीं। अम्मा को फिक्र हुआ कि मैं भी मरूंगी ये भी मरेगा, लेकिन चलो कोशिश तो करूं कहीं कोई आदमी मिल जाए, कोई चीज यानी कोई मदद करने वाला मिले कोई। तो सफा मरवा की दौड़ लगाई, जहां मिले नजरे ने वहां पर जो है इस्माइल सलाम ओझल हो जाते थे, यानी दौड़ चलती थी सफा मरवा सफा मरवा सफा मरवा, वो जो है वो ओझल हो जाते थे, तेजी से दौड़ती थी और जो देखती थी। गैर से आवाज आई, अब वो आवाज आई तो कोई को दिखाई नहीं दे रहा है, जंगल बहबान है और बच्चा जो है वो तड़प रहा है पानी न होने की वजह से, सिसक रहा है। आवाज आई तो एकदम से खड़ी हो गई और फरमाया कि आवाज पहुंचाने वाले मैं तुझे देख तो नहीं सकती हूं, लेकिन अगर तू मेरी मदद कर सकता है तो मेरी मदद कर, मैं परेशान हूं। नबी की बीवी, नबी की माँ और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी, बस दादी है ना ऊपर नसल, चुनांचे जब मरवा पर पहुंची है आखिरी चक्कर में तो यूं देखा तो वहां एक आदमी नजर आया, अरे कोई हाजरी, ये थे जिब्रील अलैहि सलाम। ये भाई का भाग्य तो वो आदमी गायब, और इस्माइल अलैहि सलाम के पांव से यूं कर रहे थे उससे चश्मा निकला जमजम का पानी। 4000 साल से ये जमजम का पानी निकल रहा है, ये तो तरक्की का दौर है ना, अभी तो तरक्की का दौर है। तो हम तो चूंकि वहां रहते हैं, कई मरतबा दुनिया के जितने दानिश्वर हैं लोग, बड़े बड़े साइंटिस्ट, बड़े बड़े माहिरी, वो आए हैं वहां, हुकूमत ने बुलाया कि अभी पानी आता कहां, अब तक से पता चला नहीं। यहां तक कि ढूंढते ढूंढते ये लोग ताइस तक गए, क्योंकि ताइस से कोई रास्ता तो नहीं है जो पानी आ रहा, 4 जगह से पानी आता है, कुआ है ना, यहां से भी आता है, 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 लेकिन पता नहीं कहां से आता है।
एक मंबा होना चाहिए ना मखरज, कि ये नहर है या यहाँ ये है यहाँ से पानी, कुछ पता नहीं। 4,000 साल हो, बल्कि अब ज्यादा हो रहे हैं। ज़रा अलैहिस्सलाम पानी मिल गया, चलो हो गया काम। और वहां वही आई इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, छुरी लो और जाओ बेटे को ज़बह करो। पूरा रास्ता क्या सोचते होंगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम, बात मत करना, बस मुख्तसर बात करना, उतरना मत, इतने सालों से बीवी से जुदा हो तो खलवत मत करना। आए और आने के बाद जो है सिर्फ दुआ सलाम, बीवी खुश हो गई कि चलो कुछ पानी मिल गया। तो पानी मिलने की वजह से कुछ परिंदे भी आ गए, कुछ यमनी काफले कि यमनी काफले में देखा गया यार यहाँ पानी, तो जहाँ पानी होता है आदमी वहाँ डेरा डालता है पीने के लिए। वजालना मिनल माए कुल्ल शैइन हय, कि पानी हमने ऐसी चीज पैदा की है कि हर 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 मखलूक को उसकी जरूरत है, जानवरों को भी जरूरत है, इंसानों को भी जरूरत है, जिन्नातों की भी जरूरत है। ये नहीं है कि जिन्नात बगैर पानी के जीते हैं, ये नहीं है, वो भी पानी पीते हैं। तो पानी तो एक थोड़ी सी आने आबादी की शक्ल होगी। और इब्राहिम इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र हो गई 8 साल, इब्राहिम अलैहिस्सलाम हो गए 95 साल की, और हुक्म हुआ जवाब। किताबों में लिखा है तो आए, और आने के बाद जो है ये किताबों में लिखा है कि सीधा अपने बीवी बच्चों से मिले और कहा भी इसके कपड़े वपड़े तैयार करो, इसको जो है मैं ले जाना चाहता हूँ किसी बड़े के वहां ले जाना चाहता हूँ। कहा ले जाना चाहते हैं? बड़े के यहाँ दावत है, बड़े के यहाँ ले जाना चाहता हूँ। तुम यही रहो, घर वालों को तो यही रखा, पर इब्राहिम इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर चले। इसको कुरान में कहा है, फलम्मा बलग माहु सय قال يا بني إني أرى في المنام أن أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين। बुढ़ापे की औलाद तो बहुत मोहब्बत होती है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने यहाँ रमी जिमार जहाँ होता है, शैतान जहाँ कंकरियां मारते हैं, वहीं पर जाकर इस्माइल अलैहिस्सलाम से कहा कि बेटा मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूं। बार बार ख्वाब देखते थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम ने कहा या अबत फ़अल मा तुमर, ये नहीं कहा या अबत फ़अल, ये जुमले नहीं कहा, ये नहवी चीज है। अरे बस जब खास देखा तो देरी किस बात की, बेदेरी क्यों करते हो आप? ये मतलब है इसका, या अबत फ़अल मा तुमर। किताबों में लिखा है आसमान के फरिश्ते रोते नहीं, और आसमान के फरिश्ते कुरान भी नहीं पढ़ते, उनका रोना नहीं है, और कुरान पढ़ने की उनको इजाजत भी नहीं। सिर्फ जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म था आप हुजूर के पास आओ कुरान का दौर करो, उसके बाद छुट्टी। या अगर इजाजत है तो खास उर्दू की होती, भाई फला सूरत तुम पढ़ लो, जैसे फरिश्तों को नमाज पढ़ने की इजाजत दी हमारी तरह, क्या फजर की नमाज पढ़ रहे हैं, जोर की पढ़ रहे हैं, ईद की पढ़ रहे हैं, ये नहीं। रुकू में है तो रुकू में, कौमा में है तो कौमा में, सजदा में है तो सजदा में। वो रोए नहीं है, लेकिन दो मरतबा ही आसमान के फरिश्ते रोए, सारे आसमान के फरिश्ते हिचकियां मार के दो मरतबा पूरी जिंदगी में रोए। एक तो उस वक्त ने जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताई से पत्थर मारे गए और आप एकदम वशी खाकर गिर पड़े,
आसमान में रोने की आवाज से हलचल मची, जलजला आ गया। ओ हो कितने बड़े आदमी के साथ क्या मामला कर रहे हैं। और एक इस वक्त में ही इब्राहिम अलैहि सलाम जो छुरी लेकर इस्माइल अलैहि सलाम को जवा करने लगे, उस वक्त में सारे आसमान के फरिश्ते रोए और जोर से रोए। ओहो इतना खूबसूरत बच्चा, 8 साल की उम्र में बच्चा भी इसे फलम्मा बलगा माउस साले का मतलब ये कुछ काम करने लगा। 8 साल का बच्चा कुछ दौड़ता है करता है, अपने घर में हम देखते हैं 8 साल का जो बच्चा होता है, बेटा चाय ले आओ, जरा बर्तन ले आओ, जरा मोबाइल ले आओ, तो भागे भागे जाता है ले आता है, करता है। ये मतलब है फलम्मा बलगा माउस साले, कुछ काम करने वाले बने। तो इब्राहिम अलैहि सलाम ने कहा मैंने ये ख्वाब देखा है। इब्राहिम अलैहि सलाम कह रहे देवी की चीज, लेकिन अब्बा अब्बा एक काम करना। ईसा अलैहि सलाम कह अब्बा एक काम करना, मुझे जबा तो करो, फिर उल्टा लिटा दो, उल्टा लिटा कर छुरी नहीं चला, ताकि मैं आपको न देखूं आप मुझे न देखें, मेरी नजर आप पर पड़ेगी तो आपकी मोहब्बत मेरे दिल में आएगी, आप मुझे देखोगे तो मेरी मोहब्बत दिल में आएगी। अल्लाह का हुक्म पूरा करने में देरी नहीं होनी चाहिए। और अब दूसरा ये कि मेरा कुर्ता निकाल दो, मेरी माँ को दे देना कुर्ता। मेरी माँ लेकर मेरा कुर्ते पर घोल लगा तो मेरी माँ को परेशानी होगी, तो कुर्ता निकाल। ये इस्माइल अलैहिस्सलाम 8 साल की उम्र में अब्बा को नसीहत कर रहे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मेरी माँ को देना क्या, वो सलाम भी कहना और मेरी माँ को ये कहना, माँ को जाहिर बात है कि बुढ़ापे का बच्चा याद तो आएगा, बस मेरे कुर्ते की खुशबू सूंघेगी, मेरा कुर्ता देखेगी, उससे जरा मेरी याद में थोड़ी कमी आ जाएगी यादगार। और इसमें इब्राहिम अलैहि सलाम ने छुरी बुरी तेज की और बिल्कुल चला रहे हैं और बिल्कुल, लेकिन छुरी चली नहीं रही। 3 मरतबा अच्छा इस्माइल अलैहि सलाम के सामने वो तो लेटे हुए हैं, वो जो छुरी चली नहीं, जो सामने पत्थर था, तो इस्माइल अलैहि सलाम के सामने तो छुरी में से आवाज आई, खलील तेरा हुक्म है कि मैं चलूं और जलील का हुक्म है कि मैं न चलूं। खलील तेरा हुक्म है कि मैं दबा करूं और जलील ने मना किया है मुझे, अल्लाह ने मना किया। ये मतलब है इसका फलम्मा असलमा वतल्लहु लिलजबीन वनादैनाहु अय्या इब्राहीम कद सद्दक्त अर्रुया इन्ना कदालिक नज़िल मुहसिनीन इन्ना हाज़ा लहुवल बलाउल मुबीन वफदैनाहु बिज़बहिन अज़ीम। देखा तो बछड़ा आ गया, उसको ज़बह किया, जिब्रील अलैहि सलाम भी आ गए, सारा माहौल बदल गया। अरे ये तो ज़बह हुआ नहीं, अल्लाह ने भेजा है, शाबाश शाबाश, ये मना देना हो या इब्राहिम कद सद्दक्त अर्रुया, तूने अपना ख्वाब सच कर दिखाया। सबसे उलमा ने लिखा है सबसे बड़ा इम्तिहान उनका ये था, बुनियाद डालनी थी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो हुज़ूर की जो बुनियाद डालनी है तो बड़ी जितनी लंबी इमारत होगी तो उतनी लंबी बुनियाद डालते नहीं डालते भाई। अब इस्लाम चलाना है कयामत तक और हुज़ूर को लाना है तो बड़ा इम्तिहान लिया गया। इन हाज़ा लहुल बलाउ मुबीन, हो गया वक्त इन हाजा लहुल बलाउल मुबीन, अब तो मामला बदल गया। फरिश्ते भी जो रो रहे थे उनके भी आंसू पोंछ लिए, वो भी खुश हो गए, बच्चा बच गए। तो फतेहना हो बिजली है नजदीक बतरकना अली बिला सलाम अला इब्राहिम, अल्लाह ने सलाम किया सलाम अला इब्राहिम, इब्राहिम पर सलाम, सलाम अला नूह फिल आलमीन, नूह पर सलाम, सलाम अला मूसा व हारून, मूसा हारून पर सलाम, आखिर में कह दिया सलाम अला मुरसली, सारे नबियों पर सलाम। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून, बस सलाम अला मुरसली,
الحمدللہ رب العالمین. ماں کو کچھ پتہ نہیں ہے, ماں تو وہاں ہے نا, ماں کو کچھ پتہ نہیں ہے کیا ہو رہا ہے, پر یہاں یہ ہوا, شیطان ظاہر ہوا, تم کے بھی دیکھ تجھے کر رہے تو کنکریاں مروائی. بہت لمبی تفصیل ہے, پہلے میں نواب مسجد بھی چیزیں میں بیان کر چکا ہوں. اب یہ کا ابراہیم علیہ السلام آسمان سے خبر آ گئی کہ شاباش, کرتا اتارا تھا نا کرتا, ارے اسماعیل علیہ السلام کا کرتا اتارا تھا نا, ابا جی میرا کرتا اتار لو اور مجھے الٹا لٹاؤ, جلدی صاحب جمع کرو جلدی, اور کرتا ماں کو دے دینا. فوراً یہ کتاب میں لکھا ہے ابراہیم علیہ السلام نے اور جبرائیل علیہ السلام نے مل کر کرتا پہنایا, بولو کرتا پہنو. چلو شاباشی آسمانوں سے آ گئی. اب چلیں گے اپنے حرم کی طرف, مکہ مکرمہ جہاں کعبہ ہے. ماں بھائی انتظار میں جا رہی تھی, باپ بیٹے کہاں گئے ہیں, کس کی دعوت میں گئے ہیں, کیا ہے کیا نہیں, یہ بڑی لمبی تفصیل ہے, بعد میں کبھی بیان کر لیں گے, ٹائم ہو گیا ہے ان شاء اللہ. بہت دلچسپ تفصیل ہے, پڑھ لینا کتابوں کے اندر, کہیں نہ کہیں ملے گی آپ کو. ایک مرتبہ پڑھ لو میرے ساتھ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, واللہ اکبر, اللہ اکبر, وللہ الحمد, اللہ اکبر کبیرا, والحمد للہ کثیرا, وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. یہ جو آخر جملہ پڑھایا اتنا قیمتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بولنا شروع کیا تو سب سے پہلے آپ کی زبان پر یہ جملے آئے تھے, اور یہ جملہ پڑھتے ہی آسمان کے سارے دروازے کھل جاتے ہیں, سب سارے دروازے کھل جاتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ جی دیکھتے ہیں کون پڑھ رہا ہے. اس لیے یہ تکبیر تشریف تو ہے ہمارے یہاں, جب تک ہم یا لیکن بعد میں بھی آدمی الگ سے بھی پڑھ سکتا ہے, یہ ذکر ہے اللہ کا ایک قسم کا, جیسے لبیک اللہم لبیک, یہ خالی حرم کے لیے نہیں ہے, بعد میں آدمی سے بنا سکتا ہے لبیک اللہ نے حاضر کیا, یہ تو دعا ہے ایک قسم کا. ہمارا جو ماحول نہیں ہے نا, تو لبیک پڑھا تھا تو اس کو مارے کرے تو کیا پڑھ رہا ہے, کیا تو مکہ کے لیے, ایسا نہیں ہے. یہ عربوں میں ہے کہ بزان ہوتی ہے اللہ اکبر لبیک اللہم لبیک لبیک یا اللہ حاضر حاضر, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھی طریقے سے قربانی کرنے کے اللہ توفیق دے. کوئی کام ایسا نہیں کرنا کہ انتشار ہو, بہت یعنی ڈھنگ کے ساتھ قربانی کرو, کپڑے پر خون لگ رہا ہے اور گوشت کے ٹکڑے لے کے جا رہے ہیں, یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. چپکے سے اپنا کام کرو, کوئی ہم جس حکومت میں ہم رہتے ہیں ان کے قوانین کی اسلامی شریعت کی حدود میں ہمیں پابندی کرنی ہے. حضور نے ہمیں یہ سکھایا, اور اس میں تفصیل ہے, اس سے اطمینان کے ساتھ حکومت کے قوانین کی رعایت کے ساتھ کرو گے بھائی, انشاءاللہ اللہ عمل کرنے کے پاس پتہ فرمائے.